हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज हमारे पास बैकलाइट आई है जो कि जैगवार एक्स की बैकलाइट है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि कवर और यहाँ से रेड पीस यहाँ से कवर है और व्हाइट पीस टूटा, यहाँ से आपको दिख रहा होगा साफ साफ पीस यहाँ से है ही नहीं। तो आज हम इसे रिपेयर करेंगे और देखते हैं कितनी बेहतरीन हो सकती है। हम आपको रिपेयरिंग करके आपको थोड़ी देर बाद इसी वीडियो में आपको बताएंगे कितनी बढ़िया और कितनी बेहतरीन बनी है। चलिए शुरू करते हैं। हाय फ्रेंड्स, जैसे कि आपको हमने वीडियो में दिखाया था कि लाइट दी हुई है हमारे जैगवार एक्स की। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इसे रिपेयर कर दिया है। ये इसका पहले का पार्ट आपको दिखा रहे हैं, पूरा टूटा हुआ था, हमने इसका पूरा लाइट रिपेयर किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ से पूरा टूटा हुआ था यहाँ तक और यहाँ से इतना पीस नहीं था, तो पूरी लाइट हमने तैयार करी है, बहुत ही कम बजट में किया है। और जैसे आप देख सकते हैं फाइनली लाइट बहुत ही बेहतरीन तैयार हुई है, जो कि हम लाइट करते हैं बहुत ही सस्ती लाइट करते हैं, जो कि पूरी दिल्ली में आपको सस्ता नहीं करते, सस्ता काम कर देते हैं और सस्ता भी बहुत ही बढ़िया काम कर देते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे वीडियो में, जिस किसी भाई को लाइट का काम करना हो उनसे संपर्क कर सकता है। वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।